पानी की बूंद भी कमाल की है साहब, दरा पर क्या गिरी दरा रंगीन हो गई। गर्मी से चिल्लाते जो पहाड़ थे वो खुशी से झूम उठे, मानो किसी बिछड़े यार से मिल आए हो। चेहरे जो बागवानों के मुरझाए थे वो खुशी से झूम उठे, मानो खुदा ने उनकी दुआ कबूल कर ली हो। ये वो पानी की बूंद है साहब जो भीषण अग्नि से जलते जंगलों को शांत करा ले। दर्द जो इंसान ने प्रकृति को दिया उससे मुक्त करा ले। ये वो पानी की बूंद है साहब जो मुरझाते फूलों को खिलना सिखा दे।